तो हाँ जी दोस्तों, हमारा जो 475 महिंद्रा का ट्रैक्टर है वो कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों आप करते हैं इसकी मेकिंग वीडियो स्टार्ट। तो मिलते हैं आपको वीडियो के अंदर, और वीडियो के लास्ट में हम इसकी टेस्टिंग भी करके देखेंगे। तो पहले वीडियो देखते हैं और वीडियो के लास्ट में मिलते हैं।
तो दोस्तों आपको अगर टेस्टिंग इसकी अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें और चैनल को कर लें सब्सक्राइब ऐसी और वीडियो देखने के लिए। तो आपको अगर ये ट्रैक्टर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रोजेक्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।